Chanderi, a vibrant town situated in a distinct setting along the southwestern side of Betwa River in the heart of Madhya Pradesh, has embraced the eventful medieval monuments and artistic heritage in its lap. Strategically located on the major trade route of central India, this small town has enticed every king and ruler over and over dynasties. Over the centuries, the small town has nurtured its hathkarga, the handloom industry, and its exclusive weaving skill that makes Chanderi one of the shining jewels of India's textile industry. Famous for its glossy transparency and sheer texture, Chanderi is a century-old weaving technique. This exquisite fabric was originally woven with hand-spun cotton yarn, which was as fine as 200 counts, making the fabric as famous as muslin of Dhaka. मेरे पापा ये पहले से काम कर रहे थे दादे के जमाने से और मेरे को करते थे भाई करीबन 20 साल हो गए 20 साल से मैं कर रहा हूँ और बाहर से धागा आता है बनारस वगैरह बॉम्बे यहाँ से आता है यहाँ पे चंदेरी साड़ी के जो मास्टर व्यूअर्स हैं वो लोग हमें काम करने के लिए देते हैं उससे काम करते हैं The fabric is a result of traditional methods of hand weaving that have been developed over the centuries and had passed down through generations. The uniqueness of Chanderi fabric lies in its beautiful motifs embellished on the fabric. Traditionally, the motifs were inspired by flowers, coins, fruits, peacocks, and heavenly bodies. These motifs are primarily hand woven on Chanderi fabric with hand loom. By the use of needles. Various needles are used to weave different motifs on one fabric. The motif's grace lies in the colors of threads used, which can be gold, silver, or copper. The hallmark of Chanderi Hathkarga lies in the skillful blending of motifs while the fabric is woven. The motifs are intricately blended into the tana bana that makes it special. Chanderi occupies a special place not only because of its century-old weaving speciality of producing finely textured fabrics of silk and cotton embellished with zari woven work, but also because its saris have been patronized by royalty over the years. Fabric tha Chanderi mein jo bhi banate the wo aam logon ke liye nahi tha kyunki usme chandi aur sone ke taar se banaya jata tha to wo गरीब आदमी तो ले नहीं सकता था तो ये सारा जो काम करते थे ये लोग काम करते थे रॉयल फैमिलीज के लिए तो उनकी स्पेशल ओकेशन में यूज होता था या उनकी शाही ड्रेसें थी इसमें ख़ास तौर से हम ये कह सकते हैं कि वो कौन सी ड्रेसें बनाया करते थे उनके नाम थे दुदानी हौदे हौदे आपने सुना होगा कि जब बादशाह लोग जन हाथी में बैठते थे ना तो बड़ा सा एक जन हौदा उठा रहता था तो नीचे तक जो है बड़ा खूबसूरत अंदाज से दिखाई पड़ता था और उसमें चांदनी हुआ करती थी उस पर वो हाथी के ऊपर जो है ना एक टोले की तरह रखते थे उसके ऊपर चांदनी होती थी है ना और उनके जो दो पारचा एक बनाते थे दो पारचा एक कपड़ा ऐसा होता था उस ज़माने में आज की तरह की साड़ियों का तो उतना रिवाज नहीं था शाही अंदाज की थी अलग थी जिसमें लुंगड़ा था है ना और सुहाफे थे पगड़ियाँ थी पगड़ियाँ और सुहाफे की तो लंबाई 43 हाथ होती थी और उसकी चौड़ाई है ना बस ज़्यादा 6 इंच होती थी वो जो जिस नफासत के साथ बांधते थे वो तो वो चंदेरी पगड़ी बनती थी एक सम्मान का सूचक थी और बहुत सारे धार्मिक प्रोग्राम होते थे बहुत सारे इनके शादी विवाह के प्रोग्राम होते थे चंदेरी की पगड़ी को बांध करके अपने आप को ये बड़ा गौरवान्वित महसूस करते थे क्योंकि ये पूरी तरह से हाथ से बनाई जा रही है और उसमें 200 काउंट का धागा यूज किया जा रहा है और फिर 40 Hathkarga is a primary bread earner of the town's residents. With an approximate population of 33,000, Chanderi cradles around 4,000 Hathkarga families in its lap, offering a window into conserving its ancestral heritage.
The things were moving fine. The Hatkarga industry was growing. And the weavers were happily earning their living, engaging in different processes of weaving. But then, an unexpected pandemic situation silenced the click-clacking heartbeat of the town. The COVID-induced lockdown posed as a new challenge to these 4,000 weaver families. For the initial few months, the looms were completely shut, turning the situation downhill. These loom-dependent families and weavers had no source to earn their living. But in spite of these times of hardship and difficulty, the hope was not entirely lost. Survival found its way out during pandemic. Corona काल है, सब कुछ बंद हो गया, तो चंदेरी के लोग बड़े खाने पीने से परेशान हुए. मैंने अपने स्तर पर एक सर्वे किया, 1248 परिवारों का एक सर्वे किया कि इनसे पूछा जाए कि आपका ये 3 महीने में एक्चुअली कितना नुकसान हुआ मजदूरी का और क्या आप कर रहे हैं. तो उसमें पता लगा कि 1,90,00,000 3 महीने में मजदूरी का नुकसान हुआ है. और हमने सारे फार्म भरे, हम ओरली आपको बता रहे हैं लेकिन हमने उनके रिपोर्ट्स भरे पूरी कि आपके कितने लूम चल रहे थे और उसमें कितने बंद हो गए हैं और बंद हुए हैं तो उसकी जो बंद हुए उसकी मजदूरी आपको क्या मिल रही है जो बंद हुए हैं, फिर आपके पूरे परिवार में कितने मेंबर्स हैं और अब आप क्या करें. तो समाज में जो लोग अच्छे लोग थे जिनके पास में लोगों की मदद कर सकते थे अपने घरों से लाकर उनको दिया. कुछ लोगों ने ये कहा कि एक काम करो कि आप बुनते रहो लेकिन आपके 5 लूम लगे हैं 2 लूम हम चला दें लेकिन हम आपको मजदूरी अभी हम जो आपकी मजदूरी पूरी देंगे लेकिन अभी काम चलाने के लिए आप 500 रुपये हफ्ता लेते रहिए ताकि आपका चूल्हा बंद ना हो, आपका कारोबार भी चलता रहे और जैसे ही ये खुलता है सारा तो हम उठा करके आपकी जो पूरी मजदूरी वो देते रहेंगे. ऐसे लोगों ने आपस में कंट्रीब्यूशन करके इस कोरोना काल में भी शहर को बचाए रखा. द पेंडेमिक माइट हैव लॉक्ड वीवर्स इन देयर हाउसेस बट कुडंट लॉक द स्पिरिट टू सस्टेन दिस ग्लोरियस हेरिटेज. विद द ग्रोइंग ऑनलाइन कल्चर मेनी वीवर्स यूटिलाइज द टेक्नोलॉजी फॉर देयर बेनिफिट्स. नाउ द हैंड ड्रॉन मोटिव्स दैट वर लिमिटेड टू फ्लावर्स एंड कॉइंस ट्रांसफॉर्म्ड इनटू अनलिमिटेड कंप्यूटराइज्ड पैटर्न्स. The intervention of technology didn't end it here. These weavers also got in touch with social media that took their businesses to new heights. Lockdown के बाद तो फिर सारे रास्ते बंद हो गए, कोई रास्ता ही नहीं था साड़ी बेचने का. उसके बाद हमने ये Facebook का platform अपनाया, उस पर Facebook पर साड़ी post की हमने, तो हमें कभी कुछ नहीं 8 दिन तक कुछ response नहीं आया. फिर किसी ने response किया, किसी ने मोबाइल नंबर भी डाला, उस पर भी देखा. तो ऐसे हम लोगों से और जुड़े, जिनके हम जुड़े थे, फिर उनके अलावा दूसरों से जुड़े हम. तो उन्होंने हमें रिस्पांस दिया, जो मैडम हैं, जो भी हैं, सर हैं, जिन्होंने हम जुड़े, उन्होंने हमें रिस्पांस दिया. हमने अपनी प्रॉब्लम बताई तो उन्होंने हमें रिस्पांस दिया, तो हमने इस तरह से साड़ी बेची. फिर दूसरा इंस्टाग्राम यूज़ किया हमने, इंस्टाग्राम पर भी हमने ऐसे ही किया. इस तरह से हमने लॉकडाउन में काफ़ी अच्छा काम किया. यहाँ पर हमने खुद बनाया, खुद सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म यूज़ किया और उससे हमने बाहर साड़ी बेची. इसी तरह पहले हम खुद, और ये हमारा काम तो पुश्तै नहीं है, दादी ने किया, पापा ने किया. अब वो बात अलग है कि पापा किसी दूसरे के लिए बुनते थे, अब थोड़ा हमने संभाला तो हम खुद ही मटेरियल लेकर आते, खुद ही बनाते, खुद ही बेचते हैं मार्केट में. थोड़ा छोटा काम है हमारा, हम वीवर से खुद अपना बनाते हैं, लेबर ने दूसरों से नहीं, हम मजदूरी नहीं करते, हम खुद अपनी साड़ी बनाते हैं, बेचते हैं. और फिर इस तरह से ये लॉकडाउन के बाद ये सोशल मीडिया का तो ये बहुत अच्छा हुआ हमारे लिए, बेनिफिट, हमें कहीं जाना नहीं पड़ा. प्लस ये कुछ हमारा सब कुछ बच गया, यहाँ से पार्सल लगा दी, शिपिंग चार्ज उन्होंने दे दिया, तो ये और हमारा उससे और हमें फ़ायदा हुआ थोड़ा. और लोगों से जुड़ते चले गए तो ऐसे जुड़, अभी आज भी जुड़ रहे हैं, आज ही हम एक मैम से जुड़े हैं इसी तरह सोशल मीडिया से. Hatkarga, besides history, is one of the constants of Chanderi. From the past till the present, both the craft and the town have stood the test of time, with the rise and fall and changing dimensions. The tale of Chanderi is a saga of its magnificent fabric, interwoven with its history, culture, and heritage.